कजरा रे कजरा रे। बेटा ये क्या देखती रहती हो तुम दिन भर? थोड़ा न्यूज़ भी देख लिया करो कभी। हर टाइम नाच गाना चलता है इन लोगों का, तो सनसनी सनसनी सनसनी। अगर आपको चैन से जागना है तो सो जाइए सो जाइए सो जाइए। आज मौसम है सुहाना, वैलेंटाइंस डे बनाने का है बहाना। जानवी कपूर आज जिम के बाहर नजर आई शॉर्ट्स में। उसमें वो काफी शरीफ लग रही थी, काफी शरीफ। मुख्य समाचार, आज का ताजा खबर। करीना कपूर के बेटे तैमूर अली खान ने मारा आज दिन में 4 बार छींक, 4 बार छींक। हाय राम हाय राम। बेटा जाओ तुम अपना नाच गाना ही देख लो। जी पापा,